नमस्ते, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Casio का CTX 700। तो CTX 700 के साथ आपको मिलता है पावर अडेप्टर, म्यूजिक शीट रेस्ट और कीबोर्ड। आइए हम इस कीबोर्ड के कुछ यूनिक फीचर्स और फंक्शंस को देखें। CTX 700 में आपको मिलते हैं 600 हाई क्वालिटी प्रीसेट टोन्स और 195 प्रीसेट रिदम्स ऑटो अकम्पनीमेंट के साथ। CTX 700 आता है 61 पियानो स्टाइल कीज के साथ और इसके इंटरनल AIX साउंड सोर्स की वजह से हर साउंड और रियलिस्टिक बन जाता है। इन सब चीजों के साथ आपको मिलते हैं 4 रजिस्ट्रेशन पैड्स जिसमें आप अपने कस्टम साउंड्स और टोन्स को सेव कर सकते हैं, एक पेडल पोर्ट आपके सस्टेन या एक्सप्रेशन पेडल्स के लिए और बिल्ट इन स्पीकर्स। इतना ही नहीं, आप Casio के वेबसाइट से अपने CTX 700 के लिए और भी एडिशनल टोन्स और रिदम्स डाउनलोड कर सकते हैं। आइए अब हम कीबोर्ड के कंट्रोल पैनल को देखें। लेफ्ट साइड पर पावर बटन और वॉल्यूम नॉब दिया गया है। इसी के पास रिदम और सॉन्ग कंट्रोलर बटन्स भी मौजूद है। कीबोर्ड के बीच में हमारा डिस्प्ले और साथ ही एडिशनल फंक्शन कीज जैसे टोन, रिदम, सॉन्ग बैंक, स्प्लिट, लेयर जैसे ऑप्शंस दिए हैं। साथ ही हम यहाँ पर 4 रजिस्ट्रेशन बैंक के बटन्स देख सकते हैं और कीबोर्ड के आखिर में न्यूमेरिक कीपैड दिया गया है जिससे आप अपने टोन्स और रिदम्स को इजीली एक्सेस कर सकते हैं। स्टेज पियानो। Ballad। बजाओ एक ऑथराइज्ड Casio सेलर है और आप निश्चिंत होकर अपने CTX सीरीज कीबोर्ड्स को ऑर्डर कर सकते हैं जो Casio के 3 साल की वारंटी के साथ आते हैं। bajao.com में आपको सिर्फ 100% ऑथेंटिक प्रोडक्ट्स मिलेंगे और आपकी किसी भी समस्या को सुलझाने के लिए हमारे ट्रेन्ड फोन सपोर्ट टीम्स हमेशा तैयार है। वेलकम टू बजाओ, नाउ गो प्ले।